रही है। यस मैम। So yesterday we studied about the different inland waterways like Swiss, like Rhine waterways, then Volga, Danube. Then the last topic was air transportation. वो मैंने आपसे कहा था कि आप उसको read कर लीजिएगा, कि आप लोगों ने उसको read किया air transportation, और नहीं किया तो उसको again उसको read कर लेना. हमने उसके जो है significance and उसके जो benefits हैं उसको read कर लिया था. देन नेक्स्ट इज पाइपलाइन. पाइपलाइन जो है उसको हमने पढ़ लिया था. लाइक एक मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट पाइपलाइन के बारे में बताया था, तो वो जो भी लास्ट में मैं चैप्टर के आज जो है रिवाइज कराऊंगी तो मैं आपसे पूछूंगी. देन कम्युनिकेशन. कम्युनिकेशन जो है ये भी, इसको भी हमने थोड़ा बहुत डिस्कस किया था. लाइक ह्यूमन बींग्स हैव यूज डिफरेंट मेथड्स फॉर लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन, ऑफ विच टेलीग्राफ एंड टेलीफोन आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट. The telegraph was instrumental in the colonization of the American West during the early and mid 20th century. The American Telegraph and Telephone Company enjoyed a monopoly over USA's telephone industry. Telegraph क्या हुआ करता था? मैंने जैसे आपको बताया था कि आपका starting में mobile और ये सब telephone जो है ये बहुत ज़्यादा it was not a very widespread thing. So telegraph means कि आपने यहाँ पे कुछ लिख कर दिया और वहाँ पे जो भी दूसरी machine होती थी वहाँ पे उसका printout निकाला जाता था. तो दैट वॉज टेलीग्राफ, और ये वॉर के टाइम में इसको काफ़ी ज़्यादा जो है इस्तेमाल किया गया है लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए. इनफैक्ट द टेलीफोन बिकेम अ क्रिटिकल फैक्टर इन द अर्बनाइजेशन ऑफ अमेरिका. देन अमेरिका में जो अर्बनाइजेशन हुआ उसके लिए भी जो है टेलीफोन जो सर्विसेज थी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है. इनफैक्ट टेलीग्राफ एंड टेलीफोन कंपनी जो है ये अमेरिका एंड यूरोपियन कंट्रीज में इसका ये पहले इसका डेवलपमेंट हुआ है. देन अदर कंट्रीज में देन फर्म्स centralized their functioning at cities headquarters and located their branch offices in smaller towns. Even today the telephone is the most commonly used mode. In developing countries the use of cell phones made possible by satellite is important for rural connectivity. So all these things are very common thing which you already know. The first major today there is a phenomenal space of development. The first major breakthrough is the use of optic fiber cables. Faced with mounting competition, telephone companies all over the world soon upgraded their copper cable system to include optic fiber cable. मतलब अब जो है जितनी भी टेलीकॉम कंपनीज हैं, they are instead of using copper cables, they are using optic fiber cable, which is known as OFC. These allow large quantities of data to be transmitted rapidly. So what is the benefit of OFC, optic fiber cables? इनके थ्रू बहुत सारा जो डेटा होता है, लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा कैन बी वर्चुअली ट्रांसमिटेड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर एंड विदाउट एनी error. With the digitization of information in the 1990s, telecommunications slowly merged with the computers to form integrated network termed as internet. So aage chalke jab digitization hua hai to telecommunication it slowly merged with the computers and aaj ke time mein hum use kya kehte hain, internet. Then next is satellite communication. Today internet is the सेटेलाइट कम्युनिकेशन, मतलब कि जो आज के टाइम में जो भी कम्युनिकेशन हो रहा है इट इज बिकॉज ऑफ द सेटेलाइट सिस्टम ऑनली. टुडे इंटरनेट इज द लार्जेस्ट इलेक्ट्रॉनिक नेटवर्क ऑन द प्लेनेट, कनेक्टिंग अबाउट 1,000 मिलियन पीपल इन मोर देन 100 कंट्रीज. सो जब से हमारे सेटेलाइट सिस्टम डेवलप हुआ है तब से हमारा जो मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है वो मल्टीपल टाइम्स इंक्रीज हो चुका है. लाइक सेटेलाइट टच ह्यूमन लाइफ इन मेनी वेज. एवरी टाइम यू सी अ सेल फोन टू अ कॉल अ फ्रेंड, सेंड एन SMS or watch a popular program on cable TV, you are using a satellite communication. All right, so it is very clear to you children that whenever aaj ke time mein jo bhi hum communication use karte hain wo aapka kiski wajah se hota hai, because of the satellites. Jo bhi aapki polar satellites hain ya fir aapki jo geostationary satellites hain jo har desh jo hai use send karta hai space mein, uske through jo hai aapka communication jo hai chalta hai. Jab bhi hum kisi ko number dial karte hain ya jab hum SMS bhej rahe hain ya hum koi YouTube pe program dekh rahe hain, koi bhi hum ya hum face to face video calling kar rahe hain, to samajh lo ki hum satellite ka use kar rahe hain kyunki wo signals upar jate hain aur satellite ke through jo hai isko spread kiya jata hai. Now communication through satellites emerged as a new area in communication technology since the 1970s after USA and former USSR pioneered space research.
तो ये जो हमारा कम्युनिकेशन स्टार्ट हुआ है सैटेलाइट्स के थ्रू, ये यूएसए और यूएसएसआर की देन है 1970s के टाइम में, क्योंकि सबसे पहला 1969 में जो है हमारा एक जो सैटेलाइट गया था वो स्पुतनिक था, जिसे सबसे पहले यूएसएसआर ने भेजा था. तो फर्स्ट सैटेलाइट वॉज सेंट बाई यूएसएसआर इन स्पेस, इट वॉज स्पुतनिक. देन यूएसए ने काफ़ी सारे सैटेलाइट जो है ऊपर छोड़े हैं, तो इससे क्या हुआ कि जो कम्युनिकेशन सिस्टम था वो धीरे धीरे स्ट्रांग होना शुरू हो गया. आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स नाउ आर सक्सेसफुली डिप्लॉयड इन द अर्थ ऑर्बिट टू कनेक्ट इवन द रिमोट कॉर्नर्स ऑफ द ग्लोब विद लिमिटेड ऑन साइट वेरिफिकेशन. तो हम आप अगर देखेंगे तो हर कंट्री के जो स्पेस में या फिर जो हमारी अर्थ का ऑर्बिट है वहाँ पे जगह जगह आपको जो है आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स देखने को मिलेंगी, जिससे हमारा जो भी पूरा रिमोट से रिमोट एरिया जो भी है वो हमारे कनेक्टिविटी में आ गया है. These have rendered the unit cost and time of communication invariant in terms of distance. This means it costs the same to communicate over 500 kilometer as it does over 5000 kilometer via satellite. So basically कहने का मतलब क्या है कि जब से हमारा satellite का communication develop हुआ है तब से हमारा जो है communication बहुत fast हो गया है, कई गुना fast हो गया and सस्ता भी हो गया, cheap हो गया है. अगर हम लोग को याद है जब हम छोटे थे तो सबसे पहले नोकिया का जो छोटा वाला फ़ोन है वो आया था, एंड इट यूज टू बी वेरी कॉस्टली, और हमारे लिए वही बहुत एक बड़ी बात हुआ करती थी कि अच्छा नोकिया का फ़ोन है, इससे बात हो सकती है. लेकिन आज के टाइम में आप देखेंगे तो हज़ारों कंपनियां हैं जो मोबाइल से डील करती हैं, जो टेली कम्युनिकेशन से डील करती हैं. और ये क्यों हुआ है? बिकॉज नाउ ईच एंड एवरी कंट्री इज सेंडिंग देयर सैटेलाइट्स इन द स्पेस फॉर कम्युनिकेशन पर्पस. लाइक इंडिया ऑल्सो हैज मेड ग्रेट डेवलपमेंट इन सैटेलाइट. Like Aryabhatta was launched in on 19 April 1979, Bhaskar 1 in 1979, Rohini in 1980. On 18 June 1981, Apple was launched through Ariane rocket. Apple जो है इसका फुल फॉर्म क्या, एरियान पैसेंजर पेलोड एक्सपेरिमेंट, भास्कर, ये सारी सैटेलाइट्स के नाम है जो इंडिया ने ऊपर स्पेस में इनको इंसर्ट किया हुआ है. चैलेंजर एंड इंसेट वन भी इंसेट have made long distance communication television and radio very effective. जो भी आप अपने टीवी में इतने सारे चैनल्स देखते हो, स्टार्टिंग में सिर्फ आपका दूरदर्शन आया करता था, लेकिन अब आपके बहुत सारे चैनल्स हो चुके हैं, बहुत सारे आप रेडियो के प्रोग्राम देखते हो, डिस्टेंस कम्युनिकेशन करते हो, इंडिया में बैठे बैठे आप अमेरिका से लेकर कहीं भी आप बात कर सकते हो. अब आपको पुराने ज़माने की तरह नहीं कि आप फ़ोन उठाओ फिर ISD घुमाओ या STD घुमाओ, इससे मतलब नहीं, आप अपना फ़ोन उठाइए, आप कहीं भी बात कर सकते हो. सो दिस हैज़ बीन पॉसिबल बिकॉज ऑफ द एडवांस सैटेलाइट सिस्टम. लाइक इंडिया में आपने जो पढ़ा चैलेंजर इनसेट वन बी, ये सब सीरीज ऑफ सैटेलाइट्स है, 1B 1C. इसमें भेजा गया है एंड दे आर वर्किंग वंडर्स फॉर अस एंड दे आर यू नो दे हैव हेल्प इन इसने काफी ज्यादा प्रभावित किया. आप इसको कंपैरिजन कर सकते हैं, हमारे टाइम में सिर्फ एक दूरदर्शन आया करता था, फिर मेट्रो चैनल आया है, लेकिन आज आपके टाइम में देखिए तो हजारों चैनल है जो आप देख सकते हो. आप इंटरनेट बहुत खुशी बात है क्योंकि तो आपका इनलैंड फोन भी सबके पास वही होता ही नहीं था, बहुत ही जो हाई फाई जो फैमिलीज थी उन्हीं के पास होता था, तो हमें कम्युनिकेट करना भी हमारे लिए बहुत ही डिफिकल्ट. एक टास्क था, लेकिन आज जगह बच्चों के पास मोबाइल है इंटरनेट. अब जो हमारा कंप्यूटर से
हेलो हेलो, आप लेफ्ट आउट हो गए थे क्या बच्चों? आपको मेरी आवाज आ रही है? कहाँ यस मैम, तक यस मैम, यस मैम। आपने पढ़ा था बताइए, कहाँ तक? ये मैंने जो है स्टार्ट किया है साइबर स्पेस, ये आपने इससे पहले का पढ़ लिया सैटेलाइट कम्युनिकेशन? ये सब सैटेलाइट वाला पढ़ लिया है। अच्छा, तो साइबर स्पेस जो है मैं पढ़ा रही थी आपको। यस मैम। ओके, सो बेसिकली जब से कंप्यूटर का इन्वेंशन हुआ तो हमारा जो है साइबर स्पेस का कॉन्सेप्ट आया है एंड इंटरनेट का कॉन्सेप्ट आया है। और इंटरनेट होता क्या है? इट इज द इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटराइज्ड स्पेस होता है जिसमें आपको मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ डेटा जो है वो स्टोर होते हैं। और कोई भी जो रिसीवर है, जब भी आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप बस आप नेट पे जाइए, जो भी आपके सर्च इंजन्स होते हैं लाइक जो गूगल क्रोम है या फिर आपका जो भी फायरफॉक्स है, ये इनको हम सर्च इंजन्स कहते हैं, इन पे आप वो डालिए और जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए वो आपको तुरंत मिल जाएगा। सो ये इन्फॉर्मेशन जो आपको मिलती है वो किसके थ्रू मिलती है? थ्रू इंटरनेट। और इसको हम WWW जो होता है इससे समझते हैं, वर्ल्ड वाइड वेब। इट इज एनकंपास्ड बाय द इंटरनेट सच एज द WWW। तो कहीं भी आप सर्च करते हो तो उसमें WWW लिखा होता है, तो इट ये पूरा एक जाल टाइप का है जिसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल सकती है। और जो भी आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं उसमें आपको ना कहीं जाना है, ना किसी से कुछ रिसीव करना है, बस आप टाइप करिए और आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इट इज रिफर टू एज द इंटरनेट। और साइबर स्पेस हर जगह एग्जिस्ट करता है, चाहे आप किसी ऑफिस में हो वहाँ भी आपको इंटरनेट मिलेगा, आप किसी बोट पे सेल करो वहाँ भी आपको इंटरनेट मिलेगा, ट्रेन हो चाहे फ्लाइंग प्लेन हो, हर जगह जो है आपका इंटरनेट जो है ये स्प्रेड हो रखा है। और ये जो इंटरनेट है बहुत तेजी से फैला है। देयर वर लेस देन 50 मिलियन इंटरनेट यूजर्स इन 1995, अबाउट 400 मिलियन इन 2000 AD एंड नाउ ओवर 2 बिलियन इन 2020 10। तो आप देख सकते हो कि बिलियन यूजर्स जो है हमारे हो चुके हैं। एशियन देश हैं या फिर जो अफ्रीकन कंट्रीज है वहां पर भी इंटरनेट का बहुत ज्यादा जा रहा है। द वर्ल्ड यूजर्स आर इन USA, यूके, जर्मनी, जापान, चाइना एंड इंडिया। तो मैक्सिमम जो हमारे इंटरनेट यूजर्स हैं अब वो अमेरिका में तो पहले से ही था, लेकिन अब जो अदर कंट्रीज है वहां पे भी इंटरनेट के यूजर्स धीरे धीरे इंक्रीज होते जा रहे हैं। अब बिलियन यूज द इंटरनेट ईच ईयर। यानी कि वो ये नेटवर्क बार बार डिस्कनेक्ट हो जा रहा है। बच्चों आपने वो सुना जो मैंने साइबर स्पेस के बारे में बताया आपको, जो मैंने साइबर स्पेस के बारे में भी आपको बताया, क्या वो आपको सुनाई दे रहा था? यस मैम। देखो मैं आपको बता रही हूँ, बेसिकली जो साइबर स्पेस है इट इज रिलेटेड टू द इंटरनेट। और इंटरनेट में का जो है वो यूजर्स आपके बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है? और इससे हमारे कुछ नए कॉन्सेप्ट्स आए लाइक ई लर्निंग, ई लर्निंग, ई मेल, ई गवर्नेंस। तो हर चीज जो है वो आपकी ईमेल के थ्रू हो रही है, मतलब ई लर्निंग जो भी है आपकी थ्रू इंटरनेट हो रही है। लाइक ई कॉमर्स, अब जो व्यापार होता है वो भी इंटरनेट के थ्रू होता है।
ईमेल है, कोई मैसेजेस भेजने होते हैं, पहले मेल भेजी जाती थी जो हमारे जो पोस्ट ऑफिस है वहां से मेल भेजी जाती थी, अब वो भी ई से हो गया, ईमेल हो गया है। देन ई कॉमर्स जो व्यापार होता है, बिजनेस ट्रेड होता है, वो भी अब आप मेल के थ्रू भेज दीजिए, जो आपके ईमेल आईडी जीमेल हम लोग बनाते हैं। ई लर्निंग जो है, अब हम नेट के थ्रू, इंटरनेट के थ्रू बहुत सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं, आपके बुक्स अपलोडेड होते हैं नेट पे, बहुत सारे वीडियोस होते हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपकी होती है। एंड ई गवर्नेंस, जो सरकार पूरा कामकाज करती है वो भी ई गवर्नेंस होता है, मतलब इंटरनेट के थ्रू करती है। सो यू कैन सी दैट देयर आर नंबर ऑफ यूजेस ऑफ इंटरनेट, इंटरनेट टुगेदर विद द फैक्स टीवी एंड रेडियो विल बी एक्सेसिबल टू मोर एंड मोर पीपल कटिंग अक्रॉस स्पेस एंड टाइम। It is these modern communication systems more than transportation that has made the concept of global village a reality. So, इसमें कहा जा रहा है कि जब से ये इंटरनेट का कॉन्सेप्ट आया है और सैटेलाइट सिस्टम डेवलप हुआ है, तो हमारा कम्युनिकेशन सिस्टम बहुत बेहतर हो चुका है। और ट्रांसपोर्टेशन के साथ साथ, ट्रांसपोर्टेशन ने तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, बट ट्रांसपोर्टेशन के साथ साथ जो आपका ये कम्युनिकेशन सिस्टम जितना एडवांस हो गया है, और जो भी आपका इंटरनेट है, साइबर स्पेस है, इसने क्या किया, पूरे वर्ल्ड को एक गाँव की तरह बना दिया है। कि ट्रांसपोर्टेशन तो चलो है ही, आप बाय एयर कहीं भी पहुंच सकते हो, लेकिन अगर ये आपके एडवांस मींस नहीं होते, सैटेलाइट के थ्रू आप कहीं भी बात नहीं कर पाते, आप यहाँ बैठे बैठे ईमेल नहीं कर पाते, अमेरिका से लेके कहीं भी आप ईमेल कर सकते हो, आप कम्युनिकेट कर सकते हो, तो आपका वर्ल्ड जो है वो ग्लोबल विलेज नहीं बन पाता। लेकिन आज के टाइम में हम कहीं भी कम्युनिकेट कर सकते हैं, वर्ल्ड में कहीं भी बात कर सकते हैं, वो क्यों पॉसिबल हो पाया, बिकॉज ऑफ द सैटेलाइट कम्युनिकेशन एंड यूज ऑफ इंटरनेट। तो ये जो है आपका जो है चैप्टर खत्म होता है। ये आपको बच्चों समझ में आ गया, क्योंकि नेटवर्क थोड़ा बार बार जा रहा था। तो बेसिकली सैटेलाइट कम्युनिकेशन मैंने आपको बताया है, और साइबर स्पेस एंड इंटरनेट के बारे में बताया है। तो ये क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, तो जरा इनको पढ़ लेना कि सैटेलाइट कम्युनिकेशन क्या है, इंडिया ने कौन कौन से सैटेलाइट जो है लॉन्च किए। तो बेसिकली सैटेलाइट कम्युनिकेशन क्या होता है, आपको पता है कि जो भी कंट्रीज स्पेस में अपनी सैटेलाइट्स लॉन्च करते हैं, उसमें से आपकी मेनली कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स होती हैं, वो ऊपर जाती हैं, जब यहाँ से सिग्नल जाता है वो उसको रिसीव करते हैं, और फिर उसको जहाँ भी रिसीवर होता है वहाँ तक उसको भेजते हैं। तो जो भी हमारी टीवी है, इतने सारे चैनल्स आते हैं, या हम बहुत आसानी से कहीं भी बैठे हुए पूरे वर्ल्ड में कम्युनिकेट कर लेते हैं, वो हम सैटेलाइट्स के थ्रू ही करते हैं। तो उससे पहले जो है इतना हमारा एडवांस नेटवर्क नहीं था। देन साइबर स्पेस इंटरनेट, इंटरनेट का तो यूज़ आप जानते हो कितना वर्ल्ड में जो है अब फैल चुका है, विदाउट इंटरनेट हम कोई भी काम नहीं कर सकते। और WWW की डिफिनेशन क्या है आप इसको पढ़ लीजिएगा। तो ये जो है हमारा चैप्टर जो है फिनिश होता है। अगर आपको कोई डाउट या कुछ पूछना चाहते हैं तो आप पूछ सकते हैं, अगर आपको कोई डाउट या कुछ पूछना चाहें तो आप पूछ सकते हैं, नहीं तो फिर मैं आपसे जस्ट हम लोग थोड़ा सा रिविजन करते हैं। ओके तो आप अभी लेफ्ट भी नहीं करेंगे, नहीं तो मैं आपको अटेंडेंस भी नहीं दूंगी। तो मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछ रही हूँ, जिस बच्चे को आंसर आता है वो अपना रेज अ हैंड या फिर ऐसे करेंगे और मुझे बताएंगे, और इसमें कुछ घबराने वाली बात नहीं। जितना आपने सुना है, जितना आपको समझ में आया, आप उतना मुझे रिप्लाई करेंगे। लाइक क्वेश्चन नंबर वन इज, क्योंकि हमारा चैप्टर फिनिश हो चुका है, नेक्स्ट टाइम जो है हम सेकेंड नेक्स्ट बुक करेंगे मिनरल्स रिसोर्सेज ऑफ इंडिया, ठीक है, ट्यूजडे को। तो अभी जो हमारा चैप्टर, उसमें हम थोड़ा सा आपसे क्वेश्चन पूछ ले, मैं आपसे पूछती हूँ। लाइक कैन यू नेम द टू शिपिंग कैनाल्स विच वर मेड बाय द ह्यूमन बींग्स, नेम ऑफ द टू शिपिंग कैनाल्स, नहरों के नाम बताइए जिन्होंने वर्ल्ड ओवर कनेक्टिविटी को काफी इंप्रूव कर दिया है, जिनके बारे में हमने कल पढ़ा। स्विस कैनाल एंड द पनामा कैनाल। ओके करेक्ट, देवांश हैज गिवन द आंसर, स्विस कैनाल एंड पनामा कैनाल, करेक्ट। ओके व्हाट इज द लेंथ ऑफ द स्विस कैनाल, व्हाट इज द लेंथ ऑफ द स्विस कैनाल, और किसी को नहीं आता, बाकी तो क्लास ज्वाइन ही नहीं करते हैं, एक आध को तो मैं देख रही हूँ अभी क्लास, नहीं तो क्लास नहीं ज्वाइन करते हैं। सही, देवांश एक बचा, हाँ देवांश बताओ। 160 किलोमीटर, 160 किलोमीटर, ओके सो 160 किलोमीटर लंबा है आपका स्विस नहर, करेक्ट। देन विच टू वाटर बॉडीज आर कनेक्टेड बाय द स्विस कैनाल, ओके सारा आंसर मुझे लगता है देवांश को लेना, और किसी को कुछ नहीं आ रहा है। अंजलि राणा आप बताइए,
अंजी राणा, इस्मेलिया मैम, इस्मेलिया टू लाइन टू कैरियो। मैं पूछ रही हूँ कौन सी जल धाराएं, कौन सी वाटर बॉडीज, पानी, दोनों तरफ पानिया है, पानी है, वाटर बॉडीज है, उनको कनेक्ट करती है ये नहर, स्विज नहर। क्या नाम है उन दोनों वाटर बॉडीज का? किरण ने किया, बताइए। मेडिटेरियन सी एंड रेड सी। यस, भूमध्य सागर, मेडिटेरियन सी एंड रेड सी, करेक्ट। ये नाम बताइए। विच केनाल हैज द लॉक सिस्टम, सिक्स लॉक सिस्टम्स हैं, वो किस नहर में है? पनामा में है या स्विज में? पनामा। यस, रोहन ने आंसर दिया है पनामा, करेक्ट। देन आप मुझे बताइए स्विस नहर किस देश में बनी है? मैम इजिप्ट। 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 यस करेक्ट, स्विस नहर जो है इजिप्ट में बनी हुई है। इसकी दोनों जो है साइड कौन से पोर्ट्स हैं? स्विस केनाल की दोनों तरफ मैम पोर्ट्स पोर्ट सेड हैं, एंड नाम पोर्ट बताइए। स्विस। पोर्ट सेड एंड पोर्ट स्विस। पोर्ट सेड किस तरफ है, नॉर्थ में या साउथ में? नॉर्थ। यस नॉर्थ में। नॉर्थ। यस इट इज अलाइन टू द मेडिटेरेनियन सी। एंड पोर्ट स्विस कहाँ पे है? मैम सदर्न पार्ट। साउथ। यस साउथ में है, इट टचेस द रेड सी। जैसी ओके, देन टेल मी विच आर द टू पोर्ट्स ऑन द साइड्स ऑफ द पनामा केनाल। मैम कोलोन एंड पनामा सिटी। यस कलोन एंड COLON, कलोन एंड पनामा सिटी। कलोन किस तरफ है? नॉर्थ साइड। कलोन नॉर्थ साइड है, इसमें यहाँ पे ईस्ट वेस्ट चेक मैम इट इज होगा। इन मैम ईस्ट साइड। ईस्टर्न साइड में। विच किस ओशन की तरफ है? मैम पैसिफिक। एटलांटिक। अटेंड। एटलांटिक की तरफ है। और परामा सिटी किस तरफ है? मैम वेस्ट। वेस्ट में, पैसिफिक ओशन है उस तरफ। पनामा सिटी देखो ये है आपका पनामा कैनाल, इस तरफ अटलांटिक है, इस तरफ पैसिफिक है, ये वेस्ट है, ये ईस्ट है, मेरा मेरे हिसाब से। ठीक है, ये वेस्ट, ये ईस्ट, इस तरफ आपका पड़ेगा वेस्ट की साइड पैसिफिक, इधर ईस्ट की तरफ है अटलांटिक, अटलांटिक की तरफ कलोन है और पैसिफिक की तरफ पनामा सिटी है। इट वॉज कंस्ट्रक्टेड बाय विच कंट्री पनामा कैनाल? मैम यूएसए। ओके, यूएसए, करेक्ट। देन आप ही बताइए स्विस केनाल जो है इसने कितनी डिस्टेंस कम कर दी है बिटवीन मैम इंडिया एंड द 7,000 किलोमीटर। कंट्रीज? यस 7,000 किलोमीटर्स, करेक्ट। देन आप ही बताइए मुझे ओरिएंट एक्सप्रेसवे ये किन सिटीज को आपस में जोड़ता है और किसके थ्रू जोड़ता है? ये है क्या ओरिएंट एक्सप्रेसवे? रोडवेज है, वाटरवेज है, एयरवेज है, क्या ये ओरिएंट एक्सप्रेसवे? मैम ओरिएंट एक्सप्रेसवे इज द रेलवे। ओके, इट इज द रेलवे सिस्टम। और किन दो शहरों को आपस में जोड़ता है? मैम पेरिस एंड इस्तांबुल। ओके, पेरिस एंड इस्तांबुल, करेक्ट। पेरिस यूरोप में है एंड इस्तांबुल एशिया में माना जाता है, उसका कुछ हिस्सा यूरोप में भी है, टच करता है। सो इस्तांबुल कौन से देश में है? वेयर इज इस्तांबुल, इन विच कंट्री? राजन मैम बताइए आप, टर्की। राजन आप बताइए इस्तांबुल कहाँ पर है? मैम नो आइडिया। टर्की कह रहे। इस्तांबुल जो है टर्की में, एंड टर्की जो है उसका बहुत ही फेमस कमर्शियल सिटी है। व्हाट इज द कैपिटल ऑफ टर्की? मैम रोम। नो, रोम तो इटली की राजधानी है, टर्की की कैपिटल है अंकारा। जैसे हमारे इंडिया में दिल्ली कैपिटल है बट जो फेमस सिटी है वो मुंबई है, उसी तरह से टर्की की जो कैपिटल है उसका नाम है अंकारा, और उसकी जो फेमस जो कमर्शियल सिटी है वो है आपकी इस्तांबुल। सो ओके, अब इसने जो है
कितना डिस्टेंस कम कर दिया है बिटवीन ओरिएंट एक्सप्रेस वे हैज रिड्यूस द डिस्टेंस बिटवीन लंडन टू जो पुल है उसने कितना डिस्टेंस कम कर दिया है। मैम 96 आवर्स। पहले जस्ट 12 दिन लगते थे पहुंचने में, अब कितना टाइम लगता है पहुंचने में? लंदन टू इस्तांबुल की जर्नी हो गई है और बाकी जो है, नहीं तो पहले 10-12 दिन लगते थे इतना एरिया कवर करने में। ओके जरा मुझे बताइए। ट्रांस ऑस्ट्रेलियन रेलवे, इसके दो टर्मिनल स्टेशन कौन से हैं? मैम वैंक्यूवर एंड सिडनी। ट्रांस ऑस्ट्रेलियन की आप देवांश बता रहे हैं वैंक्यूवर एंड सिडनी। वैंक्यूवर तो ऑस्ट्रेलिया में नहीं है। किरण आप बताइए वैंक्यूवर कहाँ पर है? किरण आपको सॉरी मेरी आवाज आ रही है? मैम यूरोप। मैम इट्स इन इसका कनाडा। मतलब आप लोग बिल्कुल भी नहीं पढ़ रहे हैं। वैंक्यूवर मैंने इतनी बार बताया था, वैंक्यूवर टू हेलीफैक्स, ये ट्रांस कैनेडियन रेलवे के टर्मिनल स्टेशन थे। और पर्थ टू सिडनी, ये है आपका ट्रांस ऑस्ट्रेलियन रेलवे के टर्मिनल स्टेशन। ट्रांस साइबेरियन रेलवे के स्टेशन मैम कैन यू रिपीट क्वेश्चन? ट्रांस साइबेरियन रेलवे टर्मिनल स्टेशन मैम सेंट पीटर्सबर्ग टू व्लादिवोस्तोक। सेंट पीटर्सबर्ग टू व्लादिवोस्तोक। और जो बच्चे उनको तो नाम सामने बुक होगी ना, उनको पता है कि कहाँ से कहाँ क्या पूछा जा रहा है। देन ब्लू ट्रेन, ये ब्लू ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चलती है? बताइए ब्लू ट्रेन कौन से कॉन्टिनेंट में चलती है और कौन से किस सिटी से लेके कहाँ तक चलती है? कुछ रीडिंग नहीं की आप लोगों ने। ब्लू ट्रेन अफ्रीका में देश उसके अंदर चलती है फ्रॉम प्रिटोरिया को ब्लू ट्रेन कहते हैं। वहां बैठे रह जाओगे नहीं पढ़ोगे तो। और इस बार तो वैसे भी है उसमें देन आज का नेटवर्क बहुत ही बेकार हो रखा है, बार बार जा रहा है, जबकि नेटवर्क पूरा यहाँ पे।